بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرین آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم آپ کی خدمت میں ایک نیا درس لے کر کے آئے ہیں. آج کا ہمارا درس ہے, اسے عربی میں کہتے ہیں فرائض والوں کی اصطلاح میں, باب الغرق والحدم. اس کو دوسرا نام بھی اس کا ہے باب الموت الجماعی. پہلے اس کی تھوڑی سی ہم وضاحت کر دیں, اس کی تھوڑی سی شرح کر دیں آپ کے سامنے, پھر کیا ہوتا تھا اس مسئلے میں اور آج کے اس دور میں یہ مسئلہ کس شکل میں پایا جاتا ہے وہ آپ کے سامنے واضح کریں گے. غرقہ کا مطلب ہوتا ہے ڈوب جانے والے لوگ, ہدمہ کا مطلب ہوتا ہے وہ لوگ جو کسی بلڈنگ کے گرنے کی وجہ سے اس کے نیچے آ کر کے دب کر کے مر جائیں, ان کو ہدمہ کہا جاتا تھا. تو پہلے زمانے میں اس طرح سے کبھی کوئی بلڈنگ گر گئی, کوئی گھر گر گیا, کوئی دیوار گر گئی, اس کے نیچے کچھ لوگ دب کر کے مر گئے تو ان کو ہدمہ کہتے تھے. یا کشتی میں جا رہے ہیں, کشتی سمندر کے اندر دریا کے اندر اس کی لہروں میں پھنس کر کے ڈوب گئی تو اس میں جو سوار تھے سب ڈوب گئے تو ان کو غرقہ کہا جاتا تھا. ایک سے زیادہ لوگ ڈوب جاتے تھے, ایک سے زیادہ لوگ دب کر کے مر جاتے تھے. آج بھی ایسا ہوتا ہے کہ بعض مرتبہ کوئی بلڈنگ گر جاتی ہے, اس کے نیچے کئی لوگ دب کر مر جاتے ہیں. اگر یہ ایک ساتھ مرنے والے چاہے دب کر کے مریں چاہے ڈوب کر مریں, ان کا آپس میں رشتہ نہ ہو, یا رشتہ تو ہے لیکن ایک دوسرے کے وارث نہیں بنتے ہیں, تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. یہ مسئلہ کب آتا ہے؟ جب ان میں سے بعض بعض کے وارث بھی بنتے ہیں. آج کل اسے کہا جاتا ہے باب الموت الجماعی عربی میں, یعنی ایک ساتھ ایسا کوئی حادثہ, ایسا کوئی ایکسیڈنٹ جس میں ایک ساتھ بہت سے لوگ مر جاتے ہیں. اس کی نئی نئی شکلیں بھی آ گئی ہیں, جیسے ایروپلین میں جا رہے ہیں, باپ بھی جا رہا ہے, بیٹا بھی جا رہا ہے, ایروپلین کرش ہو گیا, سب کی موت ہو گئی تو دونوں باپ بیٹے بھی اس کے اندر چلے گئے. کار میں ایک ساتھ جا رہے ہیں باپ اور بیٹے, کار ایکسیڈنٹ ایسا ہوا کہ دونوں کی وہیں اسی وقت جو ہے موت واقع ہو گئی. تو یہ آج کے زمانے کے لحاظ سے یہ حادثات ہوتے رہتے ہیں. شوہر اور بیوی جا رہے ہیں اور شوہر اور بیوی دونوں جو ہے اس حادثے کے اندر انتقال کر گئے, یا شوہر ہے, بیوی ہے, بیٹا ہے, تینوں اس حادثے کے اندر انتقال کر گئے. تو شوہر یہ بیوی کا وارث بنتا ہے, بیوی شوہر کی وارث بنتی ہے, بیوی یہ جو کہ ماں ہے بیٹے کی, تو یہ بیٹا اپنی ماں کا بھی اور اپنے باپ کا بھی, یہ دونوں اس کے ماں باپ ہیں تو یہ ان کا وارث بنتا ہے. اگر بیٹا مر جائے گا تو یہ ماں کی حیثیت سے, یہ باپ کی حیثیت سے ان کا وارث بنتا ہے. تو جب کسی ایکسیڈنٹ میں ایسے لوگ مارے جاتے ہیں جن کا آپس میں ایسا رشتہ ہوتا ہے کہ اس رشتے کی بنا پر وہ اس کے وارث بنتے ہیں, تو ایسا تعلق ہوتا ہے جس تعلق کی بنا پر وہ اس کے وارث ہوتے ہیں, تو ایسی شکل میں پہلے ایک مسئلہ آتا تھا. مسئلہ کیا ہے؟ اب یہ مان لیجئے شوہر کا انتقال ہوا, بیوی اس کی وارث بنتی ہے, ہم نام لکھ دیتے ہیں یہاں پر, یہ زید ہے, بیوی اس کی فاطمہ ہے, یہ بیٹا راشد ہے. اب زید کا پہلے انتقال ہوا ہے مان لیجئے اس ایکسیڈنٹ میں, تو یہ فاطمہ اس کی وارث بنتی ہے بیوی ہونے کے لحاظ سے, راشد اس کا وارث بنتا ہے بیٹا ہونے کے لحاظ سے, اس کا وارث بنے گا. اس کے علاوہ یہ فاطمہ بھی مر گئی, اب اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن فاطمہ جو کہ اس کی بیوی ہے اور راشد کی ماں ہے, یہ فاطمہ اس کے ماں باپ ابھی زندہ ہیں. فاطمہ مرے گی تو ماں باپ کو بھی اس میں سے طریقے میں سے حصہ ملے گا. اب جب فاطمہ زید سے وارث بنے گی تو جو اس کو حصہ ملے گا اس حصے میں
इसके माँ बाप को भी हिस्सा मिलता है। इसीलिए माँ बाप ये कहते हैं इसके फातिमा के कि नहीं, मेरी बेटी फातिमा जैद के बाद मरी है, क्योंकि ये बाद में मरी है तो इसको हिस्सा मिलेगा। राशिद जो कि बेटा है इनका, राशिद की भी शादी हो गई है, इसकी एक बीवी है, इसके भी औलाद है। इसकी बीवी और औलाद कहते हैं कि नहीं, ये राशिद बाद में मरा है, जैद पहले मरा है, फातिमा पहले मरी है। क्योंकि अगर ये बाद में मरा है तो इससे भी ये वारिस बनता है, इससे भी वारिस बनता है बेटा होने के लिहाज से। तो ये हिस्सा उसकी बीवी और इसकी औलाद को जाता है, ये लोग दावा करते हैं। पहले ऐसा होता था कि हर कोई यही दावा करता कि नहीं, जो जैद के वारिस है कहेंगे कि नहीं जैद जो है बाद में मरा है, जो फातिमा के वारिस है कहेंगे कि फातिमा बाद में मरी है, जो राशिद के वारिस है कहेंगे राशिद बाद में मरा है। लेकिन फैसला करना उस जमाने में मुश्किल होता था, आज के दौर में ये चीज़ नई टेक्नोलॉजी से आसान हो गई है। तो फ़राइज़ के बहुत से मसाइल अभी आसान हो गए हैं जदीद टेक्नोलॉजी की वजह से। तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी में अभी क्या है कि जैसे ये कार एक्सीडेंट में मारे गए हैं, एक मिसाल हमारी है, कार एक्सीडेंट में मारे गए हैं, या ट्रेन एक्सीडेंट में मारे गए हैं, या बिल्डिंग गिर गई जिसकी वजह से नीचे दब करके ये मारे गए, लाश तीनों की मौजूद है, तो आज के ज़माने में मसला बिल्कुल आसान है। क्या आसान है कि लाश को देख करके डॉक्टर बता देगा कि इसकी मौत कब वाकई हुई है, जैद की मौत कब वाकई हुई है, फातिमा की मौत कब हुई है और राशिद की मौत कब हुई है। लाश को पूरे तरीके से एग्जामिन करके ये आजकल लोग बता देते हैं। ये मेडिकल साइंस जो तरक्की की है उस तरक्की के नतीजे में ये चीज़ें आज मालूम है। अब दावा करना और सब करना बेकार बात है। जब ये साबित हो जाए कि जैद पहले मरा है तो फातिमा उसकी वारिस बनेगी, राशिद उसका वारिस बनेगा। अब इसमें कोई इख्तिलाफ करने का मसला नहीं रहा, जो पहले मरा है बाद वाला उसका वारिस बनेगा, क्योंकि वो जिंदा था तो वारिस बनेगा। दूसरी शक्ल ये है, प्लेन क्रश होता है जैसे, या ये कि समंदर में डूब गए लाश नहीं मिली, ऐसी कहीं जो है वफात हुई है एक साथ जहां लाश नहीं मिली, प्लेन क्रश हुआ, सब कुछ बिखर गया फिजा में, लाश भी किसी की नहीं मिली, तो ऐसी शक्ल में इनका आपस में कोई विरासत का हिस्सा कायम नहीं होगा, यानी न जैद फातिमा का वारिस बनेगा, न फातिमा जैद की वारिस बनेगी, न राशिद फातिमा और जैद का वारिस बनेगा, न फातिमा और जैद राशिद की वारिस बनेगी। इनके दरमियान विरासत तकसीम नहीं होगी, विरासत का कोई हिस्सा इनके दरमियान कायम नहीं किया जाएगा। यही मसला है और इसी वजह से आजकल ये बात आसान हो गई है। पहले बहुत मुश्किल से इसको भी हल करते थे, पहले मानते थे कि चलो जैद पहले मर गया तो फातिमा और राशिद उसके वारिस बन रहे हैं, फिर मानते थे कि चलो फातिमा पहले मर गई तो जैद और राशिद उसके वारिस बन रहे हैं, फिर मानते थे राशिद पहले मर गया तो फातिमा और जैद माँ और बाप की हैसियत से उसके वारिस बन रहे हैं। इस तरह से मान करके तीन तीन जगह पर मसले को हल करना पड़ता था, बहुत मुश्किल होती थी। अभी ये मसला बिल्कुल आसान है। मैंने क्या कहा आपको, मेडिकल साइंस के लिहाज से जब ये प्रूफ हो जाता है कि किसकी मौत पहले हुई किसकी बाद में हुई, तो जिसकी मौत पहले हो गई है वो वारिस नहीं बनेगा, लेकिन जिसकी मौत बाद में हुई है वो पहले वाले का वारिस बनेगा। जैसे मैंने आपसे कहा जैद की मौत पहले हुई तो फातिमा बीवी की हैसियत से वारिस बनेगी उसकी, और राशिद बेटा होने की हैसियत से वारिस उसका बनेगा। ये और जब इस अंदाज में एक्सीडेंट हो जाए कि लाश भी ना मिले, तो ऐसी सूरत में इनमें से कोई भी दूसरे का वारिस नहीं बनेगा, इनको ऐसे ही छोड़ दिया जाएगा। जैद के जो वारिसीन होंगे वो उसकी जो है तरीके में हिस्सा पाएंगे, फातिमा के जो वारिसीन होंगे उसके तरीके में हिस्सा पाएंगे, राशिद के जो वारिसीन होंगे उसके तरीके में हिस्सा पाएंगे। ये है मसला जिसे बाबुल मौतिल जमाई कहते हैं। मैंने इसको जल्दी में पेश किया है क्योंकि अब ये मसला बहुत आसान हो गया। फिर से कहना हो तो कह सकता हूँ आपके सामने एक मर्तबा और कि अगर कई लोगों की जो कि आपस में ऐसे रिश्तेदार हैं जिनका
एक दूसरे से वारिस होने का रिश्ता है, तो ऐसी सूरत में अगर सबकी वफ़ात ऐसे हादसे में हुई है, ऐसे एक्सीडेंट में हुई है कि लाश का भी पता नहीं चला, कुछ भी पता नहीं है, तो इनके दरमियान कोई भी एक दूसरे का वारिस नहीं बनता है। और अगर लाश मौजूद है तो आज की मेडिकल साइंस के लिहाज से ये पता चल जाता है, प्रूफ हो जाता है कि कौन पहले मरा है, कौन बाद में मरा है। जो बाद में मरा होगा, पहले मरने वाले का वो वारिस बनेगा। इस तरीके से उनके दरमियान विरासत का मामला कायम किया जाएगा। ये बात थी इस मसले की। एक और मसला आपके सामने पेश करते हैं, वो है बाबुल हमल, कहते हैं हमल की मीरास। हमल की मीरास से क्या मुराद है? जिस वक्त इंतकाल हुआ है, मरने वाले की मौत हुई है, तो उसकी बीवी प्रेग्नेंट थी, हामिला थी, तो अब बच्चा जो माँ के पेट में है वो उसकी औलाद शुमार होगा, मरने वाले की औलाद शुमार होगा। तो ये हमल भी, ये बच्चा भी वारिस बनता है, ये कहते हैं बाबुल हमल। इसकी शक्ल जो है आपको बताऊं, मैंने आपसे कहा थोड़ी देर के लिए मान लीजिए जैद है, जैद का इंतकाल हुआ, जैद की बीवी है फातिमा, फातिमा इस वक्त हामिला है, हमल से है। जिस वक्त जैद का इंतकाल हुआ, ये हमल से है। और आजकल ये हमल वाला मसला भी आसानी से मेडिकल साइंस की वजह से मालूम हो जाता है कि ये हमल कितने दिन का है, ये भी मालूम हो जाता है। पहले ये मालूम करने के लिए किताबों में बड़ी लंबी चौड़ी बहसें लिखी हुई हैं। आज मेडिकल के लिहाज से मालूम कर लिया जाए कि ये हमल जैद के इंतकाल के वक्त में था या नहीं था, बस इतना मालूम करना है। हमने फ़र्ज़ कर लिया ये हामिला थी उस वक्त जब जैद का इंतकाल हुआ। अब जब जैद का इंतकाल हुआ है, फातिमा हामिला है जो कि जैद की बीवी है, और साथ में पहले से जैद का एक बेटा है, एक बेटी है, पहले से ये मौजूद हैं, माँ है, बाप है, और फातिमा ये हमल से भी है। आपको मिसाल देकर के ये समझा रहे हैं। आजकल भी ये होता है, ये हमेशा ये मसला रहेगा, इसलिए इस मसले को अच्छी तरह से मैं आपके सामने क्लियर कर रहा हूँ। फातिमा ये हामिला है। अब देखिए, अब ये जो हमल है, या तो बेटा होगा या बेटी होगी, दो बेटा हो सकता है, दो बेटी हो सकती है, एक बेटा एक बेटी, यानी एक से ज़्यादा भी हो सकता है। ट्विन आजकल जो है होते रहते हैं बच्चे, जो है पहले भी होते रहे, अभी भी है, ज़्यादा भी हो सकते हैं। लेकिन मैं आपको कह रहा हूँ, ये बच्चा मुर्दा भी हो सकता है, ज़िंदा भी पैदा हो सकता है। इसके वारिस बनने के लिए इसका ज़िंदा पैदा होना ज़रूरी है। सबसे बेहतर तरीक़ा ये है कि जब तक फातिमा हमल से है, उस वक्त तक जैद का तरीक़ा तकसीम ना किया जाए। जब तक किसमें है, हमल से है, तरह का तकसीम ना किया जाए, तो कोई परेशानी की बात नहीं। जब ये बच्चा जन्म देगी, अगर मुर्दा पैदा हुआ तो फिर यही वारिस बाकी रह जाएंगे, अगर जिंदा पैदा हुआ, बेटा है तो बेटे दो हो जाएंगे, अब ये बेटी है तो बेटी दो हो जाएगी, अगर दो बेटा है तो ये तीन हो जाएंगे, दो बेटी है तो ये तीन बेटियां हो जाएंगी, एक बेटा एक बेटी है तो उस सूरत में दो बेटा और दो बेटी हो जाएंगे। जो भी शक्ल है, जिंदा पैदा होने की सूरत में बाद में हम उसके लिहाज से तकसीम कर लेंगे। बेहतर शक्ल इसकी यही है। क्या बेहतर शक्ल है? कि इंतज़ार किया जाए, तरीका तकसीम ना किया जाए, जब तक बीवी हमल से है। जब बच्चा पैदा हो जाएगा उसके बाद तरीका तकसीम किया जाएगा। ये मसला भाई बहन के लिहाज से भी हो सकता है, और ये मसला इसी तरह से बेटा और बेटी के लिहाज से भी हो सकता है। ये हामिला है, हमल से है। कभी ऐसा होता है कि उससे ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, इसमें ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला नहीं है जो मैंने आपको मिसाल दी, कभी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, उसकी मिसाल आपको दिखाता हूँ। जैद है, फातिमा उसकी बीवी है,
زید کی ایک ماں ہے، بھائی ہے، بہن ہے، یہ سگے بھائی بہن، ایک بہن ہے، ایک بھائی ہے۔ دیکھیے، فاطمہ حمل سے ہے، کتنا فرق پڑتا ہے، ابھی بچہ پیدا نہیں ہوا ہے۔ اگر بچہ یہ پیدا ہوگا تو ایسی صورت میں اگر یہ بیٹا پیدا ہوا تو ان کو کچھ بھی حصہ نہیں ملے گا۔ میں آپ کو حل کر کے دکھا رہا ہوں۔ اس کو ہم بیٹا مان لیتے ہیں، تو ایک ماں ہے، بیٹا ہے، یہ بیٹا بھی کیا ہے، حمل ہے، سگا بھائی ہے اور سگی بہن ہے۔ ماں کا حصہ ہوتا ہے 1/6۔ جب ہم اس کو بیٹا مانتے ہیں، اور یہ چونکہ بھائی بہن بھی ہے اس لیے 1/6 ہی بنتا ہے۔ اگر یہ بیٹا ہے تو اس کو باقی ملے گا حمل، لیکن یہ دونوں محجوب ہو جاتے ہیں بیٹے کی وجہ سے، ان دونوں کو کوئی حصہ نہیں ملتا۔ کب؟ جب یہ حمل بیٹا ہوگا، کوئی حصہ نہیں ملے گا۔ ماں کا حصہ اپنی جگہ پر وہی باقی رہے گا 1/6۔ دوسری شکل دیکھ لیجئے، ماں ہے، حمل جو ہے وہ بیٹی ہے، سگا بھائی، سگی بہن، مرنے والے کی۔ اس صورت میں بھی ماں کو 1/6 ملے گا، ماں کے حصے میں فرق نہیں آئے گا۔ بیٹی کو یہ ہاف ملتا ہے، یہ یہاں پہ دونوں اسبا بنتے ہیں، یعنی دونوں کو باقی ملتا ہے۔ دیکھیے، یہاں کچھ بھی وارث نہیں بنتے، یہاں ان کو حصہ مل جاتا ہے۔ یہ بعض صورتوں میں ملتا ہے، بعض صورتوں میں نہیں ملتا۔ جن کا، ان کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا، کچھ بھی نہیں دیں گے۔ کن کو دیں گے؟ ماں کے حصے میں کوئی فرق نہیں پڑتا، ماں کا 1/6 حصہ دے دیں گے۔ یہ ماں کون ہے؟ یہی فاطمہ ہے۔ فاطمہ تو ویسے ہی کہے گی ابھی تقسیم مت کرو، ماں ہے۔ اسی لیے اس دور کے لحاظ سے بہتر یہی ہے، جب کوئی مطالبہ نہیں کر رہا ہے تو انتظار کیا جائے، جب تک حمل یہ بچے کی شکل میں باہر نہ آ جائے تب تک اس کا انتظار کیا جائے۔ اگر یہ مرا ہوا پیدا ہو جائے تو اس صورت میں صرف ماں ہے، سگا بھائی، سگی بہن، ماں کا حصہ 1/6، باقی مال یہ دونوں لے لیں گے۔ بیٹی ہے تو 1/2 اس کو مل جائے گا، باقی مال لے لیں گے۔ بیٹا ہوا تو ان سب کو محجوب کر دیتا ہے، اسی لیے ان کو ابھی کچھ بھی نہیں دیا جائے گا۔ ماں، میں نے آپ سے کہا دے سکتے ہیں ماں کو، لیکن ماں کو بھی ابھی نہیں دیں گے۔ کیوں نہیں دیں گے؟ بہتر یہی ہے انتظار کر لیں۔ ویسے بھی ماں جلد بازی نہیں کرے گی، انتظار کرنے کے لیے کہے گی، اس لیے بہتر ہے ماں جو کہ بیوی ہے زید کی، وہ انتظار کرنے کے لیے کہے گی۔ ماں الگ تھی یہ، اور بیوی باقی ہے ابھی۔ بیوی کا ہم نے ذکر نہیں کیا یہاں پہ، بیوی بھی جو ہے وارث بنے گی۔ ماں اصل یہ الگ ہے، ماں یہاں لکھا ہوا ہے، اور بیوی کو 1 یہاں حمل ہے بیٹا ہے تو 1/8 ملے گا، یہاں بھی بیٹی ہے بیوی کو 1/8 ملے گا۔ بیوی کو دونوں صورتوں میں 1/8 ملتا ہے، لیکن اگر یہ مردہ پیدا ہوا تو بیوی کو 1/4، اور ماں کے حصے میں کوئی فرق نہیں آئے گا۔ تو بیوی کو ابھی اگر فی الحال اگر وہ مانگتی ہے طریقہ، یہ فاطمہ نہیں ہے ماں، یہ ماں جو ہے الگ ہے، فاطمہ یہ بیوی ہے، بیوی کو 1/8 ابھی دیا جا سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن بہتر یہی ہے کہ کسی کو حصہ نہ دیا جائے، ابھی طریقہ روک کر کے رکھا جائے۔ پہلے ایک بات ہوتی تھی حمل کی، 6/6 اس کی تقدیریں مانتے تھے، اسی لیے بہت لمبی بحث ہے، میں پوری بحث نہیں پیش کروں گا۔ آج کے اس دور میں جبکہ الٹرا ساؤنڈ کا زمانہ ہے، کس کا زمانہ ہے؟ الٹرا ساؤنڈ کا، اسکیننگ کا زمانہ، اسکین کر کے پتہ کر لیتے ہیں کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے، ایک ہے یا دو ہے، یہ تو معلوم ہو جاتا ہے آسانی سے۔ لڑکا لڑکی کا تھوڑا سا یہ ہو، لیکن ایک ہے یا ایک سے زیادہ، یہ تو بڑی آسانی سے معلوم ہو جاتا ہے۔ یہ ہندوستان کے قانون کے لحاظ سے وہ کیا ہے، میل ہے، فیمیل ہے، یہ بتانا قانونی جرم ہے۔ کیوں؟ کہ فیمیل کی وجہ سے وہ گرا دیتے ہیں، لیکن اگر یہ وراثت کا مسئلہ ہے تو شریعت کے لحاظ سے اس پر تو کوئی پابندی نہیں ہے۔ اگر یہ معلوم ہوتا ہے تو معلوم کر لیں۔
या तो इंतज़ार कर लें, मैं क्या कह रहा हूँ, इंतज़ार कर लें, जब तक ये हमल बच्चे की शक्ल में ना आ जाए तब तक के लिए इंतज़ार कर लें। जब हो जाएगा बच्चा पैदा तब तकसीम करेंगे, जैसे अब तक तकसीम करते आए हैं उसी लिहाज से तकसीम करेंगे, जो भी वारिस हैं उनके दरमियान तकसीम करेंगे। लेकिन हमने आपसे कहा अल्ट्रासाउंड से ये तो नहीं मालूम हो पाएगा कि जब बच्चा पैदा होगा तो ज़िंदा होगा या मुर्दा होगा, तो ज़िंदा और मुर्दा की सिर्फ दो तकदीर रख करके आज हल कर ले सकते हैं। बकिया और तकदीरात जो छः तकदीरें होती थीं उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर दो है तो आज स्कैन के ज़रिए से मालूम हो जाएगा, दो बेटा है दो बेटी है या एक बेटा है एक बेटी है ये सब मालूम हो जाएगा, बेटा है बेटी है सब मालूम हो जाएगा। तो इतना अगर स्कैन से मालूम करके कोई बहुत जल्दी मचा रहा है, शोर मचा रहा है, नहीं मुझे अभी चाहिए अभी तकसीम करके दो, तो ऐसी सूरत में स्कैन करके ये मालूम किया जा सकता है। अगर वो मुर्दा पैदा होता है और एक ज़िंदा पैदा होता है तो ज़िंदा होने की शक्ल में बेटा है बेटी है एक है दो है जो भी स्कैन में आ रहा है उसके लिहाज से मसला तकसीम करके जो जितना हिस्सा जिसका बनता है दे देंगे, बकिया हमल का जो हिस्सा है उसे बाकी रख करके, बाकी रखेंगे उसको किसी को हाथ लगाने नहीं देंगे। जो हमल का हिस्सा है वो बाकी रहेगा, बेटी है तो उसका हिस्सा, बेटा है तो उसका हिस्सा, ये वैसे ही बाकी रहेगा, दो बेटे हैं उनका हिस्सा ऐसे ही बाकी रहेगा, बाद में जब बच्चा पैदा हो जाएगा तब ये हिस्सा उनको हवाले कर दिया जाएगा। अगर ये मुर्दा पैदा हुआ वक्त पर तो फिर ये जो बाकी बचा हुआ है बकिया वरसा में उनके अपने हक के लिहाज से उनके दरमियान तकसीम कर दिया जाएगा। ये है मसला, किसका मसला कहा जाता है, इसको हमल का मसला कहा जाता है। फिर से आपके सामने हमल के मसले को बयान कर दूं। मैंने आपसे कहा हमल का मसला क्या होता है कि मरने वाला जब उसका इंतकाल हुआ तो उसकी बीवी हामिला थी, तो हमल से जो है वो उसकी अपनी औलाद होगी, उसको भी हिस्सा मिलता है, इसलिए उसका हमल यानी वो बच्चा पैदा होने तक इंतज़ार करना चाहिए। कभी इसकी दूसरी शक्ल भी होती है, जैसे मैं आपके सामने एक दूसरी शक्ल इसकी बयान करता हूँ। ये भाई बहन का भी मसला होता है, ये कब, जबकि माँ हामिला होती है। तो ये एक मसला जो है उस सूरत में आता है, जैद का इंतकाल हुआ, फातिमा इसकी माँ है, अभी फिलहाल हम माँ मान लेते हैं उसको, फातिमा उसकी माँ है, जैद की ये माँ है फातिमा, बीवी नहीं है, और ये हमल जो इसको है इसके बाप से है, जैद के बाप से है, बाप का इंतकाल हो गया, इंतकाल हमल से थी तभी इंतकाल हो गया, और अभी हमल से ही है, जैद जो कि बेटा है उसका भी इंतकाल हो गया। तो इस तरीके से ये फातिमा माँ है, हमल से है, अब इससे जो बच्चा पैदा होगा जैद की या तो बहन होगी या जैद का भाई होगा। अगर जैद की अपनी औलाद नहीं है तो ये बहन भाई हिस्सा पाते हैं उसके लिहाज से, बाप चूँकि ज़िंदा नहीं है हिस्सा पाते हैं, तो उसके लिहाज से भी इस शक्ल में भी हमल ये वारिस बनता है। तो चाहे वो बेटे की शक्ल में हो बेटी की शक्ल में हो, चाहे भाई बहन की शक्ल में हो, ये हमल दोनों सूरतों में इंतज़ार किया जाएगा, जब तक ये बच्चा पैदा ना हो जाए तब तक तरीका तकसीम ना किया जाए, सबसे बेहतर शक्ल यही है इंतज़ार करना। अगर बाज़ वरसा बहुत शोर मचा रहे हैं जल्दी कर रहे हैं, नहीं हमारा हिस्सा अभी दो, हम इतना इंतज़ार नहीं कर सकते, मैं बार बार आपके सामने ये बात कहता रहा हूँ कि तरीका तकसीम करने में हम हिंदुस्तान में इतनी ताखीर कर देते हैं, जबकि अरबों के यहाँ ये होता रहा है कि लोग इतनी जल्दी करते थे, इतना शोर मचाते थे कि अगर कोई हमल से है अभी तो उसका भी इंतज़ार करना नहीं चाहते थे, नहीं हमारा हिस्सा हमको अभी चाहिए,
उसकी वजह से लोगों ने पहले किताबों में काफ़ी तफसील से उसकी तकदीरात मान करके मसले को हल किया है। आज के इस दौर में हमें उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं रही है। अल्ट्रासाउंड के ज़रिए से, स्कैनिंग के ज़रिए से ये मालूम किया जा सकता है कि ये बच्चा है या बच्ची, एक है या एक से ज़्यादा है। तो ज़िंदा और मुर्दा होने का सिर्फ मसला बाकी रह जाता है। तो एक तकदीर में ज़िंदा होने के लिहाज से हल कर लें, एक तकदीर में मुर्दा होने के लिहाज से। ज़िंदा होने के लिहाज से जो तकदीर है उसी के लिहाज से मसला हल करके फ़िलहाल दे देंगे। अगर बच्चा मुर्दा पैदा हुआ तो जो बच्चे का हिस्सा बाकी रखा गया था, किसी को नहीं दिया गया था, वो हिस्सा फिर से उनके दरमियान तकसीम कर दिया जाएगा। ये हमल का मसला था मेरे भाइयों, मैंने थोड़ी जल्दी में आपके सामने पेश कर दिया है, क्योंकि इसमें सिर्फ याद रखने की बात इतनी ही है कि जब तक हमल है तरीका को तकसीम ना किया जाए बल्कि इंतज़ार किया जाए, और इंतज़ार के बाद जब बच्चा पैदा हो जाए तब उसे तकसीम किया जाए। इसी के साथ हम आज का ये दर्स ख़त्म करते हैं। ख़त्म करते हुए आपसे इजाज़त चाहते हैं, आप हमें इजाज़त दीजिए। अगले एपिसोड में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अलविदा व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।